इधर हैदराबाद के बीवी नगर से कोडरमा की एक श्रमिक स्पेशल ट्रेन पहुंची है। ट्रेन में सैकड़ों की संख्या में मजदूर कोडरमा पहुंचे हैं, जिसमें बोकारो के 41, चतरा के 39, धनबाद के 28, देवघर के 24, दुमका के 2, गढ़वा के 21, गिरिडीह के 928, हजारीबाग के 54, कोडरमा के 9, लातेहार के 29, लोहरदगा के 1, पलामू के 49, रामगढ़ के 3, सरायकेला खरसावां के 1 प्रवासी लौटे हैं। स्क्रीनिंग के बाद सभी को बसों के सहारे उनके जिलों में भेज दिया गया। सभी मजदूरों के चेहरे पर खुशी की लहर देखने को मिली। दो ट्रेन आने की सूचना है। एक तो सूरत से आ रही है और एक बीबी नगर से। वो ट्रेन अभी पहुंच गई है और उसमें जिन जिन जिलों के श्रमिक है उनको हमारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने संबंधित जिलों के डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से कोऑर्डिनेट किया हुआ है। इनकी बसेस आई हुई है और हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो कराते हुए सम्मान के साथ इन सभी श्रमिकों को रिसीव करके प्रशासन के द्वारा उनके संबंधित जिलों में भेजा है।